दोस्तों, क्या आप जानते हैं जिस संतरे के छिलके को आप रोज कचरे में फेंक देते हैं वही असल में एक कीमती खजाना है। पुराने जमाने में लोग इसे सोने से भी बढ़कर मानते थे, क्योंकि संतरे के छिलके में ऐसे गुण हैं जो हमारे शरीर के लिए बेहद फायदेमंद है। अगर आप इसे सही तरीके से इस्तेमाल करें तो ये खांसी, सर्दी, पाचन की समस्या और त्वचा की चमक सबका इलाज बन सकता है। बस इतना करना है, छिलकों को धोकर पतली पतली स्ट्रिप्स में काट लें, फिर मिट्टी के बर्तन में 2 देसी अंडे और एक मुट्ठी मिश्री के साथ 15 मिनट तक पकाएं। जब इसका रंग सुनहरा हो जाए तो समझिए आपकी दवा तैयार है। इसका सेवन करने से शरीर गर्म रहता है, प्रतिरोधक शक्ति बढ़ती है और गले की खराश तुरंत ठीक होती है। दोस्तों, लागत मुश्किल से ₹1, लेकिन फायदा अनगिनत। तो अगली बार संतरा खाएं और छिलका जरूर बचाएं।